ओम शांति। आइए आज हम एक सुंदर अनुभूति करते हैं। इस शरीर को हील करते हैं। तो चलिए मन बुद्धि के आधार से हम पहुंच जाते हैं बहुत सुंदर ब्यूटीफुल प्लेस पर। नेचर के सानिध्य में एकदम निसर्ग रम्य ठिकान पर, जहाँ बहुत बड़े बड़े माउंटेन्स हैं, बहुत सारी ग्रीनरी, पेड़ पौधे हैं। उन वृक्षों पर सुंदर फूल फल लटक रहे हैं। नदी बह रही है और सवेरे का समय, सनराइज का समय, सूरज का इस धरती पर आगमन का समय, सूर्योदय के समय है। बहुत सुंदर वातावरण, सुबह की ओर ठंडी ठंडी हवा चल रही है। रंग बिरंगी तितलियां नजर आ रही है। पंछियों का आवाज, बहुत सुंदर संगीत के समान अनुभव हो रहा है। ऐसे नेचर के, पावन प्रकृति के सानिध्य में मैं हूँ। स्वयं को इस प्रकृति के सानिध्य में बहुत अच्छा अनुभव कर रही हूँ। और इस यात्रा में अब आगे की ओर एक कदम बढ़ाती हूँ और देखती हूँ उस विशाल धीर गंभीर माउंटेन्स को, जिनका नेवी ब्लू रंग है। उन विशाल माउंटेन से
नेवी ब्लू रंग की ज्ञान युक्त किरणें मेरे पर आ रही है, संपूर्ण शरीर पर ये नेवी ब्लू रंग की किरणें ज्ञान से भरपूर मेरे पर पड़ रही है और मैं उसे अपने अंदर समाती जा रही हूँ। और जैसे जैसे ये नेवी ब्लू रंग की ज्ञान युक्त किरणें स्वयं में भर रही हूँ, तो फील कर रही हूँ मेरा संपूर्ण मस्तिष्क, ब्रेन, राइट ब्रेन, लेफ्ट ब्रेन, इस बॉडी के संपूर्ण नर्वस सिस्टम इन नेवी ब्लू ज्ञान युक्त रंग की किरण से बहुत स्वस्थ, सशक्त हो रही है। ये विशाल माउंटेन्स अपने नेवी ब्लू ज्ञान युक्त किरणों से मेरे अंदर ज्ञान को भर रहे हैं। किस प्रकार जीवन में ऊंचाई की ओर आंतरिक स्टेबिलिटी लाकर आगे की ओर बढ़ना है और सफलता के उच्च शिखर पर पहुंचना है। ये सुंदर अनुभूति ये नेवी ब्लू रंग के विशाल माउंटेन्स मुझे करा रहे हैं और नर्वस सिस्टम भी सशक्त बन रही है। ये अनुभव करती जा रही हूँ। अब देखती हूँ आसमान को, स्काई को, जो बेहद अनलिमिटेड है। ये स्काई से स्काई ब्लू रंग की शांति की असीम किरणें मेरे पर आ रही है और मैं उसे स्वयं के अंदर समाती जा रही हूँ, फील कर रही हूँ आसमान से आ रही आसमानी शांति की किरणें, जिसके अंदर मैं जैसे नहा रही हूँ। और गहरी शांति को अनुभव कर रही हूँ। ये शांति की किरणें मेरे शरीर के लंग्स रूपी ऑर्गन को
अवयव को, मेरे शरीर की रेस्पिरेटरी सिस्टम को बहुत ही स्वस्थ, सशक्त बना रही है। गहराई से अनुभव करें, बेहद आसमान से आ रही ये आसमानी स्काई ब्लू शांति की किरणें असीम शांति को भरते हुए लंग्स पर फैलती जा रही है और शरीर की रेस्पिरेटरी सिस्टम को सशक्त कर रही है। इस सुंदर अनुभूति के साथ आगे बढ़ते हुए देख रही हूँ चारों ओर सुंदर सुंदर छोटे बड़े असंख्य वृक्ष हैं। ग्रीनरी ही ग्रीनरी नजर आ रही है। उस ग्रीनरी के सानिध्य में मुझे ग्रीन रंग की प्रेम रूपी किरणों का अनुभव हो रहा है। प्रेम से भरपूर रेज ऑफ लव मेरे पर आ रहे हैं। उन रेज को मैं महसूस कर रही हूँ। प्रेम से भरपूर हो रही हूँ। ये प्रेम रूपी हरे रंग की किरणें मेरे हार्ट को प्रेम से भरपूर कर रही है और संपूर्ण शरीर के अंदर जो ब्लड वेसल्स है उसको बहुत शक्तिशाली, स्वस्थ, सशक्त कर रही है। बहुत सुंदर, गहरी, प्रेम वाली अनुभूति मैं कर रही हूँ। कितना कुछ इस प्रकृति के सानिध्य में आते ही मुझे प्राप्त हो रहा है। इस शुद्ध वातावरण में जहाँ प्रकृति का मनमोहक नजारा है, उसके अंदर खुशियों की उड़ान भरकर बहुत ही सुंदर, ब्यूटीफुल येलो रंग के, पीले रंग के बहुत सारे बटरफ्लाइज, तितलियां उड़ रही हैं और उनके द्वारा मुझे पीले रंग की सुखकारी किरणों का अनुभव हो रहा है। सच्चा सुख इन पीले रंगों की किरणों में
समाता हुआ मेरे पर फैल रहा है और मैं उसे गहराई के साथ अनुभव करते हुए स्वयं के अंदर समाती जा रही हूँ। और महसूस कर रही हूँ पीले रंग की ये सुखदायी किरणें मेरे इस शरीर के डाइजेस्टिव सिस्टम को, मेरे इंटेस्टाइन, पूरे पेट को बहुत ही स्वस्थ, सशक्त कर रही है, हील कर रही है। संपूर्ण हीलिंग होती हुई अनुभव कर रही हूँ। इसी वातावरण में देख रही हूँ बहुत ही सुंदर पर्पल बैंगनी रंग के पुष्प खिले हुए जो मुझे अपनी ओर आकर्षित कर रहे हैं। उनको जाकर स्पर्श करती हूँ, वो कोमलता का अनुभव कर रही हूँ। उन खिले हुए पुष्पों से पर्पल रंग की आनंद युक्त किरणें मेरे ऊपर आ रही हैं। एक उच्च आनंद की किरणें पर्पल रंग की, जिनको मैं स्वयं के अंदर समाती जा रही हूँ, जिसको समाने से मेरे शरीर के अंदर किडनी और एंडोक्राइन सिस्टम सशक्त हो रही है। ये पर्पल रंग की ब्लिस वाली किरणें, उच्च आनंद वाली किरणें मेरे किडनी के दोनों ही फिल्टर्स को बहुत ही फिल्टर स्वच्छ साफ कर रही है, स्वस्थ बना रही है। एंडोक्राइन सिस्टम की स्वस्थता का मैं अनुभव कर रही हूँ। वृक्षों पर, पौधों पर बहुत सुंदर सुंदर लाल रंग के छोटे बड़े फल लटक रहे। बहुत सारी रेड रंग की चेरीज भी दिख रही है। जो लाल रंग अपने आप में ही शक्ति का प्रतीक है। इन लाल रंग के फलों से शक्तिशाली लाल रंग की शक्ति रूपी किरणें मेरे पर आ रही है। Rays of power, red rays of power, जिनको मैं स्वयं के अंदर
समा रही हूँ, महसूस कर रही हूँ मेरे ऊपर आते हुए और स्वयं के अंदर उसे समाते हुए उनको समाते ही शक्ति की अनुभूति हो रही है और मेरे शरीर की सारे जॉइंट्स, मसल्स और जितने भी इस बॉडी के अंदर हड्डियां, बोन्स है, वो एकदम स्ट्रॉन्ग, पावरफुल हो रहे हैं ये रेड रेस से जो फ्रूट से आ रही है। और शक्तिशाली स्थिति का अनुभव कर रही हूँ और धीरे धीरे महसूस कर रही हूँ कि ये सूर्योदय के सुंदर समय पर सूरज से ऑरेंज रंग की जो आभा वो बिखर रहा है, ऑरेंज रंग की पवित्रता की किरणें मेरे अंदर समा रही है। सूरज से आने वाली ये नारंगी रंग की पवित्रता की किरणें जिसका फ्लो संपूर्ण शरीर में हो रहा है, जैसे संपूर्ण शरीर अंदर से ये ऑरेंज रेज पानी के जैसे अंदर की ओर बहते जा रहे हैं और संपूर्ण शरीर की इम्यूनिटी सिस्टम को, रोग प्रतिकारक शक्ति को बहुत ही सशक्त, स्वस्थ बना रहे हैं, मजबूत बना रहे हैं। वो अंदर जो ये हीलिंग प्रोसेस हो रही है, वो हीलिंग मेरे संपूर्ण त्वचा पर, स्किन पर उसकी आभा, उसकी प्रतिमा निखर रही है और स्किन ये पवित्रता की ऑरेंज किरणों से जो सूर्य देवता से प्राप्त हो रही है उससे बहुत ग्लो कर रही है, शाइन कर रही है और मैं फील कर रही हूँ कि मैं एकदम सशक्त, स्वस्थ, एकदम हेल्दी बन गई हूँ। मेरी इम्यूनिटी सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम, नर्वस सिस्टम, एंडोक्राइन सिस्टम, सब कुछ बहुत बहुत हेल्दी, स्वस्थ, सशक्त, मजबूत है और ये सुंदर अनुभूति के साथ कुछ ही पलों में मैं अनुभव करती हूँ उस इनविजिबल, असीम, पावरफुल एनर्जी सोर्स को,
हाईएस्ट अथॉरिटी को, जो ये प्रकृति को एनर्जी प्रदान करने वाला है, ये कॉस्मिक एनर्जी जो हाईएस्ट अथॉरिटी इनको इतना सत्व प्रधान, पवित्र, शुद्ध बनाता है, तब जाके इस धरा पर ये कॉस्मिक एनर्जी तैयार होती है, जो हर किसी को सुख देती है, शांति प्रदान करती है, आनंद प्रदान करती है। ऐसे एनर्जी सोर्स के साथ मैं जुट जाती हूँ, कनेक्ट हो जाती हूँ और अनुभव कर रही हूँ कि उस शिव पिता से, शिव सागर से मेरे ऊपर 7 रंग की प्रेम, सुख, शांति, आनंद, ज्ञान, शक्ति, पवित्रता की शक्तिशाली किरणें निरंतर आ रही है और एक बड़ा ही प्यारा एंजेलिक स्वरूप बनता जा रहा है, जिस स्वरूप में अब मैं ये सुंदर सत्व प्रधान तत्वों को, माउंटेन्स को, सूरज को, तितलियों को, फूलों को, बटरफ्लाइज को, पेड़ पौधों को, फ्रूट्स को शक्ति प्रदान कर रही हूँ। उन तक वो पवित्रता की, शुद्धता की वाइब्रेशंस फैला रही हूँ, जो शिव सागर से आ रहे हैं और मेरे द्वारा प्रकृति को प्राप्त हो रहे हैं, जो इस प्रकृति को सदा ही इसी प्रकार प्योर, सत्व प्रधान, शुद्ध रखेंगे। ये सुंदर शुभ भावना और श्रेष्ठ कामना प्रदान कर रही हूँ और निरंतर शिव सागर से प्राप्त हुई ये गुण रूपी किरणें डिफरेंट कलर्स में प्रदान कर रही हूँ। कितना सुंदर प्यारा हमारा आपस का ये संबंध बन गया है। प्रकृति, मैं स्वयं आत्मा और परमात्मा। मैं प्राप्त कर रही हूँ और प्रकृति को दे रही हूँ, और सत्व प्रधान प्रकृति भी उसके सानिध्य में आने वाले हर एक चेतना को वो प्रदान कर रही है। सुख, खुशी, ऐसा सुंदर प्रेमपूर्ण वातावरण में ही देने की भावना जैसे समाई हुई है। ऐसा मधुर संबंध जहाँ लेना नहीं पर देने की ही भावना गहराई से समाई हुई अनुभव हो रही है, महसूस हो रही है। इस सुंदर अनुभूति में शिव पिता के साथ के सुंदर संबंध में खो जाती हूँ और प्रकृति को धन्यवाद करती हूँ, जो शिव पिता के साथ, उस सच्चे सागर के साथ संबंध जोड़ने में, उसको अनुभव करने में मुझे मदद की, शक्ति प्रदान की।
स्वस्थ बनाया, मेरी हीलिंग की। अब मैं संपूर्ण स्वस्थ, तंदुरुस्त, हेल्दी हूँ, सशक्त हूँ। इस अनुभूति को गहराई से अनुभव करें, महसूस करें और इस स्वस्थ स्वरूप को, हेल्दी स्वरूप को स्वीकार